हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल एसजी में। तो आज हम मोबाइल अनबॉक्सिंग करेंगे। आप वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, तभी सारी डिटेल आपको पता चलेगा। तो आज हम लेटेस्ट मॉडल vivo Y51A का अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। तो आप देखते रहिए स्क्रीन पर। इसकी बॉक्स खोलते हैं हम। ये बहुत ही अच्छी मोबाइल और एक नंबर है। इसका लुक भी ज़बरदस्त है। ये देखिए आप, इसमें सारी डिटेल दिया है। ये बुक है और सिम डालने का ये इसकी सारी जानकारी। ये आप देख सकते हो मोबाइल, इसकी बैक कैमरा बहुत ही अच्छा और एक नंबर इसकी क्वालिटी है। फुल स्क्रीन है। तो यार ये कमाल की मोबाइल है, एक नंबर इसकी क्वालिटी, सब चीज़ फीचर बहुत ही अच्छा है। 8 GB रैम और एक्सटर्नल 128 है। तो बहुत ही ज़बरदस्त मोबाइल है, आप इसको ख़रीद सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर इसको ख़रीद सकते हो। और बहुत ही अच्छी क्वालिटी, ज़बरदस्त कैमरा, और इसमें नई नई फीचर और किया है। स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर का ये मोबाइल है। इसकी मॉडल नंबर 2021 है और इसका मॉडल नेम vivo Y51A इसका मॉडल नेम है। ये देखो, इसका स्क्रीन चालू हो रहा है, आप देख सकते हो स्क्रीन पर। ये चालू हो गया। लैंग्वेज सेट करो, इसको हम सेट कर देंगे। सभी चीज़ सेट करना पड़ता है, उसके बाद फिर ये पूरी तरीक़ा से चालू हो जाएगा। तो यार ये कमाल की मोबाइल बहुत ही बेहतरीन और अच्छी है। ये हम हो गया पूरी तरीक़ा से चालू। देखते रहिए स्क्रीन पर। ये इसमें सारी ऐप है, आप डाउनलोड कर सकते हो। ये हो गया चालू। ये स्क्रीन बहुत ही ज़बरदस्त स्क्रीन है इसका। ये इसकी MI नंबर, इसमें चार्जर भी बहुत ही अच्छा और डबल चार्जर है।
इसमें ईयरफोन भी दिया है और ये मोबाइल बहुत ही अच्छा है। तो यार आपको वीडियो कैसे लगा? वीडियो को लाइक कर देना, चैनल में नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसमें हमेशा टेक्निकल से रिलेटिव वीडियो आपको मिलता रहेगा। धन्यवाद। ओके।